अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा उनवान है पढ़ाई। उर्दू का पैड ओपन करें सारे बच्चे, और पेज नंबर 5 पर सारे बच्चों ने चार हरफी अल्फाज की आज मशक करनी है। सफ़ा नंबर 5 पर चार हरफी अल्फाज की मशक करनी है। मशक हम करेंगे तौर और जोड़ के साथ। ये मैंने सारे वर्ड्स आप बच्चों के सामने लिख दिए हैं, सारे बच्चे मेरे साथ मिल के पढ़ेंगे। लाम अलिफ ला, ये अलिफिया लाया। ज़ाद रे वाओ रे ज़रूर। जीम वाओ अलिफवा बे जवाब। नून काफ निक, लाम बढ़िए ले निकले। ते नून तन, गाव छोटिएगी तंगी। काफ रे कर, ते अलिफ्ता करता। पे अलिफ पा, नून छोटिए नी पानी। पे व पो, दाल अलिफ दा पौधा। बे अलिफ बा, रे छोटिए री बारी। मीम बढ़िए मे, रे अलिफ रा मेरा। काफ है कह, ते अलिफ्ता कहता। मीम है मह, नून ते नत मेहनत। डाल वाओ डू, बे बढ़िए बे डूबे। नून काफ अलिफ का लाम निकाल। नून छोटिए नी, लाम छोटिए ली नीली। अलिफ नून अन, दाल रे दर अंदर। रे अलिफ रा, नून छोटिए नी रानी। जीम बढ़िए जय, सीन अलिफ सा जैसा। अलिफ मद्दा आ, दाल मीम छोटिए दी मी आदमी। शीन काफ अलिफ का रे शिकार। पे काफ पक, रे अलिफ रा पकड़ा। लाम अलिफ ला, लाम चे लच लालच। नू छोटिए नी चे बड़िए चे नीचे। अलिफ बदा आ, नून आन। सीन वाओ सू आंसू। लाम रे लड़, नून अलिफ ना लड़ना। काफ अलिफ का बे लाम बिल काबिल। दाल रे दर, ये अलिफ या दरिया। सीन अलिफ सा, रे छोटिए री सारी। सीन वाओ सू रे जिम रच सूरज। खे अलिफ खा, लाम छोटिए ली खाली। बेरे बर, ते नून तन बर्तन। चे मीम चम, काफ बढ़िए के चमके। बे अलिफ बा, रे बढ़िए रे बारे। बेरे बर, फे छोटिए फी बर्फी। ये देखें, ऊपर बढ़िए वाले वर्ड्स लिखे हैं और नीचे छोटिए वाले, तो दोनों की साउंड चेंज होगी। कैसे? बे अलिफ बा, रे बढ़िए रे बारे। बेरे बर, फे छोटिए फी बर्फी। गाफ अलिफ गा, रे छोटिए डी गाड़ी। काफ अलिफ का, फे छोटिए फी काफ़ी। तोड़ और जोड़ के साथ हमने चार हरफी अल्फाज की मशक कर ली है। ये पेज नंबर 5 पर है। अब सारे बच्चों ने सफ़ा नंबर 18 और सफ़ा नंबर 19 पर चार हरफी अल्फाज की मशक लिखनी है। तो मशक की इमला हम कैसे करेंगे? ऐसे करेंगे, पहली दो लाइन में से कोई से 6 अल्फाज अच्छे तरीके से याद करके सफ़ा नंबर 18 पर लिखने हैं, और दूसरी दो लाइंस में से कोई से 6 अल्फाज अच्छे तरीके से याद करके सफ़ा नंबर 19 पर लिखने हैं। और जो इमला आप लोग लिखेंगे, सारे बच्चों ने इमला अच्छे तरीके से और ख़ूबसूरत अंदाज़ में लिखनी है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।